आज का हमारा पहला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, सीमा सुरक्षा बल बीएसएफ की स्थापना कब हुई थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड, बीएसएफ की स्थापना हुई थी 1965 में। आज का हमारा दूसरा क्वेश्चन है फ्रेंड, कोणार्क के सूर्य मंदिर की स्थापना किसने की थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड, कोणार्क के सूर्य मंदिर की स्थापना की थी नरसिंह देव प्रथम ने। आज का हमारा तीसरा क्वेश्चन है फ्रेंड्स, मंत्री परिषद की बैठकों की अध्यक्षता कौन करता है? तो इसकी अध्यक्षता करता है प्रधानमंत्री। मंत्री परिषदों की बैठकों की अध्यक्षता करता है प्रधानमंत्री। फ्रेंड्स, इसी तरीके का स्टडी मटेरियल प्राप्त करने के लिए आप हमारे चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करें और सपोर्ट करें।